सही बात पे कौन हंसता है जी? सही बात विधि है, वैक्यूम प्लांट का प्रयोग करके आप वैक्यूम कर सकते हैं, वर्कशॉप कंप्रेसर आप वैक्यूम कर सकते हैं, या आप चाहें तो डबल माउथ फिल्टर रख के वैक्यूम कर सकते हैं, या सिंगल माउथ में कपड़ी जोड़ करके वैक्यूम कर सकते हैं। हम ये आसान विधि बताऊंगा कि कैसे इसके द्वारा वैक्यूम करते हैं। देखिए, मैं सर्विस वाले यहाँ ढीला किया हूँ, बाहर की हवा खींच रहा है, इसके अंदर हवा जा रहा है, इसका हवा बाहर निकल रहा है। देखिए, पानी में आपका कंपन हो रहा है। अब ये वैक्यूम नहीं हो रहा है। वैक्यूम कब होगा? वैक्यूम निर्वात करना, वैक्यूम मतलब निर्वात करना, इस पूरे सिस्टम का हवा निकालना वैक्यूम कहलाता है। अब हम यहाँ टाइट कर देंगे, अगर इसे टाइट कर देंगे तो बाहर की हवा यानी एटमॉस्फेरिक एयर जाना बंद हो जाएगा। जो इसके अंदर हवा होगा वो पूरी हवा यहाँ से निकलना आरंभ हो जाएगा। एक समय 1 मिनट बाद आ जाएगी, 2 मिनट बाद ऐसा आ जाएगा कि यहाँ जो पानी में लहर दे रहा है, कंपन दे रहा है, वो कंपन आना बंद हो जाएगा। ठीक है? तब आप क्या करेंगे, 2-4 बूंद हाथ में पानी ले लेंगे, फिर पानी रख लेंगे, इसमें यहाँ ऐसा लगा देंगे, हम ऐसे लगा देंगे। ठीक है? अगर पानी बुबला देगा, बबल्स देगा, तभी पूरा वैक्यूम नहीं हुआ है। और अगर बबल्स नहीं दिया तो वैक्यूम क्या हुआ? हो गया। इस तरह वैक्यूम करते हैं। चूँकि आप वैक्यूम प्लांट ले ले कहाँ जाएंगे? आप एसी का रिपेयरिंग करिए तो वैक्यूम करिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, वैक्यूम प्लांट द्वारा। अब देखिए, हम इसे टाइट करते हैं। और समझ में आया कि कैसे क्यों करते हैं ऐसा? हैं? अब अंदर जाएगी नहीं, वहाँ जो हवा कम से चल रहा है, अंदर जो हवा की बाहर निकलेगी, तो बबल से देता रहेगा हल्का, हवा खींचता रहेगा। गिलासो उठा के लीजिए, गिलासो उठा के उसमें डालिए, देखिए एक बार। मत डालो, आ रहा है कि नहीं, मत डालो, दो गिलास और चलो ठीक, हटो, कस के ना पड़े। हाँ, हम इसमें कसेंगे। पानी कितना? सर पिन वाला है कि पिन वाला? पिन वाला दूसरा सिरा प्लेन वाला रबड़ होना चाहिए। सुई 0 है ना? यस सर। हम इसको ढीला करेंगे, सुई अगर नीचे आएगी तो वैक्यूम हो गया, और नीचे नहीं आया वैक्यूम नहीं हुआ। छोड़ो जी। सर इसको पहले से भी लगा सकते हैं ना? क्या चीज? नहीं, बाद में नीचे नीचे आ जाए। चलो आ रहा है। वैक्यूम हो गया, माइनस 2 नीचे माइनस में आ गया। हाँ हाँ माइनस है ना जी? यस सर। चलो, अब आप पकड़ो, ऊपर आ जाएगी, ऊपर आ गई। ऊपर आ गई। हाँ, थोड़ी एंटी चोर डालते हैं। एंटी चौक है ये। एंटी चौक। नमी दूर कर, एंटी चौक नमी को सब क्लियर गिर जाए, हल्का यहाँ ढीला कर देंगे। देखिए, है गैस क्या ना जी? गैस भरा है ना आपका? हाँ देखो, इसे सुई ऊपर कर लेते हैं। हाँ सुई ऊपर कर लेते हैं। नहीं भैया, सब लोग आना चाहिए। चलो, हम इसे टाइट कर लेंगे। हम इसे ऐसे टाइट करेंगे।
टाइट हो गई। हल्का से उल्टा करेंगे, ठीक, हल्का गैस उड़ा देंगे, एयर होगा। देखिए गैस उड़ा है ना, हैं? ठंडा था ना, ठंडा। हाँ भाई तो छू दो, छू दो, ठंडा है, ठंडा हाई हाई है। टाइट करते हैं यहाँ पे। इसे ढीला करो, ढीला करो, ढीला करो, ढीला करो, और ढीला कितना करो, गैस जा रहा है सर? ढीला करो। सर गेज हम लोग नहीं लगाए। क्या जरूरत है? कैसे ढीला, पता टाइट टाइट करेंगे टाइट कितना टाइट। अरे कोई बात नहीं, सिंगल सीखो पहले। ढीला, इसको ढीला करो, बांध तरफ पकड़ो, दोनों पकड़ो। वो भी बांध ढीला ना, उधर उधर बांध ढीला करो। ठीक, हाथ ठंडा हुआ बहुत कस के ठंडा हुआ है। और गैस गैस की आवाज़ किया, हाँ। टाइट कर दो। टाइट कर दें। हाँ, चुरा दो, कब से चालू करो जी, पकड़ो भाई। सप्लाई दो कम से इसमें हाँ इधर, हाँ लगा, इधर इधर इधर, यहाँ के लगाओ, इधर के लगाओ, छोड़ छोड़ छोड़। 5-4 बता रहा है ना? हाँ 1.5 चलो ठीक, चालू कम से चालू है जी। अब नहीं ऐसे नहीं जुटा करो, ढीला। अब सुनो, अब आप वो ये नहीं उड़ाना है, यहाँ ढीला करेंगे फिर टाइट करेंगे, फिर अब यहाँ ढीला करेंगे टाइट, 2 बार करना है, 2 बार सब करेंगे। करो याद हो जाए, ढीला करो। टाइट करो। अच्छा पूरा एकदम ढीला करना है हम तक। यहाँ ढीला करो, वहाँ ढीला करो। वो नीचे नीचे रहो, नीचे रहो, नीचे सिलेंडर के नीचे रखो। छोड़ छोड़, ढीला करो, उधर उधर ढीला करो। हाथ ठंडा हुआ प्रेशर का चेंज हो गया। तो ठीक, फिर चेक करो, फिर चेक करो, फिर ढीला करो। कंप्रेसर का आवाज़ चेंज हो गया।